अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हकीम मोहम्मद आसिफ शहजाद आसिफ दारुलशिफा सरगोधा। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आसिफ दारुलशिफा सरगोधा। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज जो नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं वो आज के मौसम के हिसाब से सर्द मौसम है, सर्दियां ज़्यादा हो गई हैं, तो वो है खांसी, बलगम और रेशे के मुतल्लक कि ज़्यादातर लोग जो हैं, बच्चे बड़े, वो सारे इसमें आजकल मुब्तला हैं। किसी को खुश खांसी है तो किसी को बलगमी खांसी है, तो इसके लिए मैं आपको नुस्खा देने लगा हूँ। नुस्खा है भी बड़ा आसान, बाज़ार से मिल जाता है, बड़ी कंपनियाँ करशी, हमदर्द, अजमल, अशरफ, इन सब का मिल जाता है। दोस्तों, उसके लिए आपने करना क्या है, आपने 1 कप चाय बनानी है, चीनी नहीं डालनी उसमें आपने। तो उसमें आपने शरबत सदूरी जो है वो आम मिल जाता है बाज़ार से, वो लेना है। 2 चम्मच आपने वो डालना है, और लौके से पिस्तान भी मिल जाता है बाज़ार से, तो आधी चम्मच आपने वो डालना, डाल के अच्छी तरह मिक्स करके आपने ये सुबह शाम पी लेना है। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपकी खांसी जो है ना रुकने वाली खांसी जो है, खुश्क, वो आपकी दूर हो जाएगी। बलगमी रेशा, अगर छाती पर रेशा जमा हुआ है, बलगमी खांसी है, तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। बहुत आसान है, बाज़ार से चीज़ें मिल जाती हैं, तो आप ले कर इस्तेमाल करें और मुझे दुआओं में याद रखें। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।